5 ऐसे बर्ड्स जिसके बारे में आपको जरूर जानने चाहिए। और लास्ट वाला तो सबसे हटके है। नंबर 1, टाटा एक ऐसा पक्षी है जो बारिश के पानी के बिना और कोई दूसरा पानी नहीं पीता, चाहे इससे उसकी मृत्यु क्यों ना हो जाए। नंबर 2, दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी पक नाम का तोता है, जिसके पास 1728 शब्द है। नंबर 3, कुटी टर्म ऐसा पक्षी है जो लगातार 3-4 दिनों तक उड़ सकता है। नंबर 4, हमिंग का वजन 1 रुपये के सिक्के से भी कम होता है। इसका मतलब आपके जेब में बहुत सारे हमिंग है। नंबर 5, टीवी दुनिया में एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके पास पंख नहीं होता।